कौन का आंसर पहला जी? नॉन डिटेल आंसर ना? दियो जहा आनी छ पढ़िया ग्रामर को छाड़ी करी आ अन्य समस्त आस हां प्रोज पढ़िया जे हां कते पेज 3 क्वेश्चंस वी हैव ऑलरेडी यस कम इन 3 क्वेश्चंस वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड अच्छा मस्त हाँ नमस्कार अच्छा हे गला रेडी हेलो हमरा नाउ लेट अस गो टू इनविटेशन इंग्लिश 2 ऑलराइट सो इनविटेशन इंग्लिश 2 सो फर्स्ट चैप्टर 3 क्वेश्चंस बस बसले पड़े हां 3 द फर्स्ट चैप्टर इज 3 क्वेश्चंस we have already completed that one all right so now let us go to after 20 years by o henry 7 to 13 okay so now let us go to after 20 years by o henry William Sidney Porter Assam known by his pen name O Henry that means this particular chapter is written by William Sidney Porter all right the name of the writer is William Sidney Porter but his pen name pen means at his home his parents they call her nickname o henry jemti tumako sabu ethi tamara lekha hutabo vikas kumar mahapatra hela ghare dakuthibe bikku so similarly so ethi hela william sydney porter all right william sydney porter it is his writing name his actual name real name but nickname bujhila samasta ta ghare tanku dakanti o henry was an american writer his short stories are known for their wit wordplay warm characterization and surprise bhala bhabe bujhibo that o henry he was having strong love attachment attraction towards stories wordplay means to pronounce number of words to like form different sentences by using different words so that was being written by Pesta 7 page hela 7 hela now let us go to warm up do you value personal relationship so that means whether the personal relationship suppose for example now I am teaching here if suppose only I'll be teaching after teaching I'll be completely away from the class there will be no discussion between your family or personal matter and my family personal matter or anybody's family and personal matter in the classroom that is known as
personal relationship. So personal relations means it is close attachment, close relationship. When somebody inquires, somebody asks about the personal family relationship, personal life relationship. से आउ तांको संग जो बसी थिले गत क्लास रे कहिले जे आमे गां को जाइथिलु ओटा फिस्ट कलु हला नै मु तांको पचले कोन फिस्ट कला सेटा हला पर्सनल रिलेशनशिप ऑलराइट सपोज मु कोन करि थांती सेई मैटर रे आई वुड नॉट हैव पुट एनी क्वेश्चन मु सेटा क्वेश्चन न पचारी गरे मु खाली पढ़े पळे दै थांती दैट इज नोन एज प्रोफेशनल रिलेशनशिप बुझि पालो त गोटे हमर होची प्रोफेशनल रिलेशनशिप आउ गोटे होची पर्सनल रिलेशनशिप पर्सनल रिलेशनशिप माने तुम विषय रे जानिबा तुम फैमिली विषय रे जानिबा तमे कोन खाउच पिंधुच तमर लाइफ कोन तमे मते पचारिबा सर आपण कोठी रहउचंती घर कोठी जेते बळे व्हेन वी कम इन क्लोज कांटेक्ट विथ एनीबॉडी दैट इज नोन एज पर्सनल रिलेशनशिप बुझि गेल समस्त ना कार डाउट रहला एवरीबॉडी अंडरस्टूड तमे समस्त ब्रिलियंट हला खाली टिके टिके बुझो कैना से ग्रामर क्लास रो आई हैव अंडरस्टूड ब्रेन गुडा को सुपर ब्रेन तमर से तापर नाउ लेट्स गो What will prefer if personal relationship comes in a way of your duty? That means when personal relationship comes in a way of your duty. Duty means suppose now I am in my duty. I am teaching. So this is my duty. So during duty time, if we discuss about the personal relationship, personal family affairs, personal attachment. So what will be the position of personal relationship during duty hour? Mane am kaam kala samay re mane karo ame gote doctor pakhu jaichi amo disease se dekhile gote prescription re likhi dele palai asile seta hala se au kichi pachale ni amo ghar ko uthi tanga ghar seta hala personal jo professional relationship kin personal relationship houchi kon jete bele se doctor pachare ko uthi asila कहीं पेट खराब है कौन तक ड्यूटी समय पर्सनल रिलेशनशिप बुझी पाल ओ हेनरी नरेट्स द स्टोरी टू शो डिवोशन टू ड्यूटी ट्रायम्फ्स ओवर पर्सनल रिलेशनशिप सो दैट मीन्स इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर ओ हेनरी ही हैज एक्सप्लेन देयर आर सर्टन स्टिपुलेटेड प्लेसेस Where, besides duty, no personal relationship should be discussed. ओडियार कहि दउछि माने एही चैप्टर रे ओ हेनरी कहि चंती बा वर्णना करि चंती आमर केतेटा क्षेत्र अछि बा केतेटा जगह अछि सेठी केवल जने ड्यूटी करबा पर्सनल रिलेशनशिप विषय रे डिस्कशन करबा उचित नु है सो दिस टाइप ऑफ रिलेशनशिप इज कंप्लीटली एक्सप्लेन इन दिस चैप्टर बुझला समझते द स्टोरी डिपिक्ट्स द आयरनी एंड पैथोज ऑफ लाइफ इन अ सटल एंड ड्रामेटिक मैनर सो दैट मीन्स इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर ओ हेनरी ही हैज एक्सप्लेन सपोज ड्यूरिंग ड्यूटी इफ एनीबडी इंटेंड्स टू कीप पर्सनल रिलेशनशिप So what demerits will be coming in that situation? माने मने करो professional relationship समय रे जदी जने personal relationship रखे तारो खेती कौन? For example, मने करो वर्तमान मुँ पढ़ाउची, है ना? इटा हला मोरो professional relation. तम्मे पढ़ूचा सेटा हला professional relation. तम्मे पढ़ी हो मुँ पढ़े पढ़े जबा. किंतु एटा ला प्रोफेशनल रिलेशन पर्सनल रिलेशन मींस गिविंग क्लोज अटैचमेंट आस्किंग अबाउट फैमिली मैटर्स आस्किंग अबाउट योर डिस्ट्रिक्ट्स योर प्लेस योर लाइकिंग्स योर डिसलाइकिंग्स सो दैट मींस व्हेन द एक्सप्लेन गोज बियॉन्ड लाइक सर्टेन लेवल टू क्लोज कांटेक्ट जेतेबेले आमे जणकर परिवार विषय रे तांको घर विषय रे खाद्य विषय रे निज विषय पचारिबा सेटा हला पर्सनल रिलेशनशिप किंतु एही चैप्टर रे ओ हेनरी कहिचंती
there are certain places where there should not be discussion on personal matter, rather only the duty should be followed. O Henry kahile amar kete guda jaga achi seti personal relationship dorkar nahi केवल ड्यूटी जाने करिवो ड्यूटी माने मन कर मु पढे गसली मु पढे दे सीधा पढेबी के कोठ हासिलो का घर कोठी का खाता देखिबी का फैमिली आस करिबी से माने कोन फिस्ट करले सेइटा जदी न पचारिवो दैट बिकम प्रोफेशनल लेसन हैला बुझी गलो नाउ लेट्स गो टू द चैप्टर द पुलिसमैन ऑन द बीट मूव्ड अप एंड क्वेट रोड स्मार्टली Smartness was habitual and not for show, for spectators were few. Actually, in a city, like one policeman, so he was moving on the road. He was doing his duty and that is his habitual duty. Mane gote rasta upare, gote police kon kale, apart support, मूव करूथिले तांको ड्यूटी करूथिले हैला फॉर स्पेक्टेटर्स वेयर फ्यू किंतु से रास्ता रे जनगहली बहुत कम थिला जनगहली कम थिले मध्य द पुलिस ही वाज इन ऑनेस्ट ड्यूटी से तांको ड्यूटी टा से परफेक्ट करूथिले द टाइम वाज ओनली 10 o'clock एट नाइट सेतबेले टाइम केते थिला राति 10टा But the locality was one that kept early hours. Means the locality was one that kept early hours. Means that particular place, it was quite lonely. Means very few people were there. There was not a big crowd, but still the police was honestly performing his duty. Jehetu rasta ta janagahali purna nahi, pray amaro generally police kon karibe? Sed bossi ki pano khaibe cha pe soi padibe? किंतु से पुलिस कौन करुथिले इभिन द द स्ट्रीट वाज लाइक द स्पेक्टेटर्स वर फ्यू जनगहली कम थिला किंतु ही वाज डूइंग हिज ड्यूटी ऑनेस्टली बुझला एंड चिली विंड्स एंड ड्रिजल हैड ऑलमोस्ट डी पीपल द स्ट्रीट देखो बढ़िया इंग्लिश बुझट एटी कहला चिली विंड्स ठंडा पवन माने बहुत ठंडा पवन को ठंडा पवन भोर समय जो ठंडा पवन देह थारी उठे सेटा को हम इंग्लिश रे कोटे चिली विंड्स एंड ड्रिजल हैड ऑलमोस्ट डी पीपल द स्ट्रीट पीपल होची हमर पीपल पी ई ओ पी एल ई पीपल माने लोक माने माने पीपल रो सिंगुलर जहा प्लुरल सेया पीपल माने जणे को कह जीव पीपल बेसी को कह जीव से पीपल पीपल सापनी एटी कहला डी पीपल ए इंग्लिश टा सिखो एट डी पीपल मींस दे आर वेयर वेरी फ्यू पीपल ऑन द स्ट्रीट माने से जो रास्ता रे बा से शहर रे बहुत कम लोक थिले जोटा कि डी पीपल को आ जाउ से कहू छी कोन द डी पीपल द स्ट्रीट रास्ता रे प्राय लोक न थिले काम भाग गोटे दिटा लोक थिले ता माने से जो लोक नथिबार इंग्लिश ता होची डी पीपल बुझ पाला त माने कर अपीयर अपीयर माने देखा जीवा अपीयर अपोजिट होटी डिसअपीयर अदृश्य होई जीवा एठी सेंति पीपल रो डी पीपल ता माने रास्ता मान रास्ता रे बहुत कम लोक थिले बा आमे ताकु आउ टिके एप्रोप्रिएट ओडिया रे कहिले जन गहली शून्य स्थान हैला सेठी जन गहली नथिला बट स्टिल द पुलिसमैन ही वाज ऑन हिज ऑनेस्ट ड्यूटी एग्जामिनिंग क्लोज डोर्स एज ही वेंट मेकिंग वेरियस इंटरेस्टिंग एंड प्लेफुल मूवमेंट्स विथ हिज स्मॉल स्टिक द ऑफिसर विथ स्टैलवर्ट फिगर एंड स्मार्ट मूवमेंट्स मेड ए फाइन पिक्चर ऑफ द गार्डियंस ऑफ द लॉ देखो Examining closed doors as he went, the policeman in each and every house, he was examining the condition of the theft, robbery, dakaiti, etc. माने से पुलिस जनों को इत्ते honest थिले, सही रास्ता रे जित्ते गुड़ा को घरों थिला,
से सब घर गुडा को से चेक करूथिले काले के रात्रि चोरी करुचि कि केस ताला भांगुचि कि से सब से कोन करथिले तांको ड्यूटी करूथिले मेकिंग वेरियस इंटरेस्टिंग एंड प्लेफुल मोमेंट्स इंटरेस्टिंग एंड प्लेफुल मोमेंट माने माने कर एठी गोटे घर देखिले देखिले के पसि जाइछि कि आ गोटे घर देखिले ऊपर ताला देखु आ के अछि कि एई जो मोमेंट हला दैट इज नोन एज प्लेफुल मोमेंट्स With his small stick, से जो गोटे बाड़ी धरी चंती पुलिस ताको भी ठक ठक भी कर दो चंती The officer, with his stalwart figure and smart movements, made a fine picture of the guardian of the law. So that means when the police, he was on perfect duty, the officer, he was observing the duty of the policeman. माने अमरो एबे भी एक कॉलेज जुगरे बहुत भल्ला लोग का अच्छा थे तुम्हें देख आम हस्पिटाल ड्यूटी हूँ आठटा रु बारटा केतेक डॉक्टर से आसी पहुँचु थे नौटा केतेक दसटा नहीं कि किंतु केते डॉक्टर अच्छा वेरी पंक्चुअल सो दैट मीन्स इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर द पुलिसमैन ही वाज वेरी ऑनेस्ट वेरी सिंसियर वेरी ड्यूटी माउंड मान से पुलिस कर तांकर ड्यूटी प्रति ऑनेस्टी प्रति भगवान का प्रति इत्ते भय थाए से तांगो ड्यूटी पूरा ऑनेस्टली से करू थिले ऑलराइट ही कुड सी अ फ्यू लाइट्स कमिंग फ्रॉम अ सिगार स्टोर एंड ऑल नाइट होटल एंड वन और टू टेलरिंग शॉप्स कंप्लीटिंग द डेज वर्क सो दैट मींस ऑन दैट पर्टिकुलर डे हार्डली few lights were put on mane se jo dino se police duty karuthile pray sabu light bond hoi jaithila hela sabu light bond hoi jaithila sabu door guda ko bond hoi jaithila hela ki ta pre kon hoithila and the tailoring shops they were about to complete and close the shop kete ta pray gote di ta tailor shop kon karthile se mane ताला दे से घर को जीवापाई रेडी होउथिले राती समय द मेजॉरिटी ऑफ द हाउसेस वेयर बिजनेस प्लेसेस दैट हैड लॉन्ग सिंस बीन क्लोज्ड सो दैट मींस ऑन दैट पर्टिकुलर स्ट्रीट मेजॉरिटी ऑफ द हाउसेस वेयर बिजनेस प्लेसेस मींस शॉप्स से जो एरिया रे से पुलिस ड्यूटी करूथिले अमर मन कर ए कॉलेज स्क्वायर एरिया देखो प्राय सब दुकान कौटि बुक स्टोर है कौटि ग्रोसरी स्टोर है कौटि आउ किसी दुकान है तेनाली तो गोटे जगार से भाई जगार कौन कर दिले पुलिस अनेस्ट ड्यूटी करूले बिजनेस दुकान गोटे चा दुकान पाखे चा पीब है करती पर्सन सर नाउ एंड देन ही वुड सडनली टर्न अबाउट and cast his watchful eye along the peaceful road and every now and then he was watching observing looking investigating each and every part of that city mane se eten honest thile प्रत्येक गली कंदी प्रत्येक जगह को से केयरफुली कौन करूथिले मार्क करूथिले चेक करूथिले ऑब्जर्व मध्य करूथिले मींस हाउ ऑनेस्ट दैट पुलिस मैन वाज हला बुझी गलो ही वाज थिंकिंग ऑफ व्हाट हिज बॉस हैड सेड इन द मॉर्निंग पेल फेस स्क्वायर जज deep and dark eyes and a little white scar near the right eyebrow on that particular day
his boss means his commanding officer sei police kara commanding officer mane kara jo mane so police constable achanti tankar ota commanding officer achanti so that means on that particular day his commanding officer or we can say one ips officer so he had like what he was having pale face tanko muh tike sukila dekha tha square jaw eita hauchi jaw mane enti ragga mukha deep and dark eyes akhi guda ka emtiya hala and lip eita hauchi right akhi eita hauchi eyebrow ta mane हाँ से भली से देखा उतने आज ए पार्ट ऑफ द पुलिस ऑर्गेनाइजेशन ही फेल्ट लिटिल असाम दैट द नेम ऑफ दिस नोटोरियस क्रिमिनल वाज स्टिल अननोन माने बुझ स्टोरी टा एक्चुअली इन दैट सिटी देयर वाज ए वेरी नोटोरियस क्रिमिनल हार्ड क्रोर क्रिमिनल ही हैड डन सम criminal activities and the police officer he was looking to him to arrest so that is why on that particular day he ordered that policeman to have a close look close observation to identify to that notorious man bujhila na bujhbela ni समस्त बुझल माने से अंचल रे जने गोटे बड़ क्रिमिनल थिले मर्डर करूथिले चोरी करूथिले डकायत करूथिले से कंप्लेंट आसीथिला तांकर गोटे ऑफिसर को पाखू माने कर ए एरिया रे गोटे बड़ किछि गोटे चोरी घटिबो ए एरिया रे गोटे अछि मालगोदाम पुलिस स्टेशन से पुलिस स्टेशन रे जने अछंती कोन जे आईआईसी इंस्पेक्टर इन चार्ज तेणु से भली से जो एरिया रे जे आईआईसी थिले बाय पुलिस ऑफिसर थिले ही वाज लुकिंग फॉर दैट नोटोरियस मैन से एरिया रे जने दुष्ट लोक थिले जने क्रिमिनल लोक थिले से चोरी करूथिले डकायत करूथिले मर्डर करूथिले तांकु से खोजूथिले एंड ही हैड अडर्ट टू द पुलिस मैन टू लुक इनटू द मैटर बुझि गेल से जो पुलिस मैन ता तांको ड्यूटी टिके मुहं धोई दो ना नलते पानी पी दियो हां टिके पानी दे दे से जो पुलिसमैन तांकर ड्यूटा से 100% ऑनेस्टली करूथिले से 100% ड्यूटी ता ऑनेस्टली करिवार कारण होउची हला से ऑफिसर तांको कहिथिले टू फाइंड आउट दैट नोटोरियस मैन बुझि पाललो त As a part of police organization, he felt a little ashamed that the name of this notorious criminal was still unknown. The officer ko lajja lagila, kahi ki being a high standard police officer, he could not arrest that particular notorious criminal. The police officer ko lajja lagila, ashamed mane lajja lagila, kahi ki जे से पुलिस ऑफिसर थिबा समय रे गोटे एते बड़ क्रिमिनल को से केमिति धरी पारे नहंती मने कर मु एठी तुमको पढ़ाऊ छी तम भितरु केही मने कर बुझी पारु ना मते खराब लागबनी जे मु एते भलो भाबा एक्सप्लेन करली पिला काहे बुझी पालेनी सो सिमिलरली टू दैट पुलिस ऑफिसर इट वाज गिविंग ए क्वाइट बैड लुक फ्रॉम द सोसाइटी सेही एरिया रे लोक माने भाबुथिले जे गोटे भल पुलिस ऑफिसर थाउ थाउ से नोटोरियस क्रिमिनल को से काई धरि परेले नाही एंड दैट ही वाज स्टिल एट लार्ज प्रिंटिंग काउंटरफिट्स नोट्स वाज अ सीरियस अफेयर ही न्यू एंड दैट नोटोरियस पर्सन दैट क्रिमिनल पर्सन और दैट नॉटी मैन ही वाज मेकिंग काउंटरफिट नोट्स काउंटरफिट मन माने डुप्लीकेट टंका से तयारी करूथिले से जो चोरटे बा डकायत टे से गोटे डुप्लीकेट टंका से तयार करथिले ताको हम इंग्लिश रे कहचे काउंटरफिट नोट्स ऑलराइट एंड द क्रिमिनल मस्ट बी कॉट सो दैट पुलिस इंस्पेक्टर
our officer in charge of that police station, he ordered to all the police by hook or crook that notorious man should be cut. Dekha sentence ta kem change kar deli se officer kon kale tankar samasta police bhai manaku order dele that the criminal should be cut. Ag bhai change kali mane sei दुष्ट लोकटी धरा हेबा उचित ता माने दुष्ट लोक को धर अलाइट बुझी गला he took out his pocket book under a lamp post and looked at the $5 note and reconstructed the photograph so whatever the counterfeit note that notorious man was making so that police officer he took out from his pocket the count note english ta bujhi gala na ke bujhi pailen odia re bujhen se jo counterfeit note ba duplicate tonka tyari karuthile se tantru se duplicate tonka ta anikri e light se tonka ta dekhu jan de tonka ta kemiti ka dekha jauchi hela he became thoughtful काउंटरफिट नोट मन कर 500 टंका एबे एबे भी मालेश्वर जने करथले प्राय बहुत लोग करछन कळी जुग ना कळी जुग भल लोग को मिलिबे भल लोग के थिबे कहले देखिया वेरी गुड जाओ जानी छ माने से भल लोग कळी जुग रे बाहर इट इज वेरी डिफिकल्ट हला कि देखो 47 मो जन्म हेई थिले एबे भी छते जुग रे लोग बाय मिस्टेक कळी जुग रे रही छ नै सत्त मोर जो नेचर कैरेक्टर टा 75 हां देखो ही बिकेम थॉटफुल चिकागो 1000 माइल्स अवे व्हाट चांस देन हैज ही सेड हिमसेल्फ लाउड नेवर माइंड माय बॉय यू हैव बीन अ ड्यूटीफुल वन दिस लास्ट 16 इयर्स एंड लॉ वाज यू लैंड बुझ ही बिकेम थॉटफुल after looking to that money in the check post sei jo tonka ta ko se dekhila pore tanko mind re thought asila se bhabile je gote notorious loko se kete dushta kam ta kari paruchi kemiti duplicate kam ta kari paruchi actually that policeman he was honest man jodi honest man na thanta ki uda sab khoji thanta hela ki ta pare se dekhila pore he was thoughtful ta bisare bhabile chicago 1000 miles away what chance and that notorious man he was far away from that particular place se jaga tharu bahut se note guda ko se kon karthile exchange karthile pratyek dukan re dauthile bank re dauthile ei sabu karuthile then he said to himself loud never mind my boy you have been a dutiful one these last 18 years and lock was you a debt हला से निजु को पचारिले बीइंग ए पुलिस ऑफिसर बीइंग ए पुलिस मैन इफ आई कैन नॉट परफॉर्म माय ड्यूटी ऑनेस्टली सो व्हाट इज द यूज ऑफ गेटिंग दिस जॉब से निजु को भाबिले जे जदी मु एरिया रे गोटे पुलिस ऑफिसर हे ए भली गोटे क्रिमिनल को धरी पारुनी ताहले धिकम पुलिस चाकरे आ ए जो ड्यूटी ता मु पाइची एठी आई एम डेप्ट इन फ्रंट ऑफ गवर्नमेंट माने सरकार को पाखरे मु कोन रहली ऋणी रहली काहे कि ही इज गेटिंग सैलरी फॉर दैट जो पुलिस ऑफिसर माने चाकरी करी चंती तांकर पोस्ट अनुसार सैलरी पाउचन माने कर जे आईपीएस रहले हमरे मान 2 लाख पाठा पाजे तो हला कि हमर असिस्टेंट डिप्टी कमिश्नर जियान रहले तांकर 1.5 लाख पाठा पाजे थिवो माने से पुलिस ऑफिसर तांकर निजु को भाबिले बी an honest police officer
If I cannot catch that particular notorious man who is making counterfeit notes, so what is the use of my माने मु जो टंका गुडा को दरमा पाउची मु सेथिरे सब दिन पई ऋणी रहिली काहे कि ना बीइंग ए पुलिस ऑफ माने कर ए एरिया रे गो हार्डकोर चोर बाहले एठी मालगोदाम पुलिस स्टेशन जे आईआईसी रहिचंती देखो सब नै से आईपीएस नस माने उडीस आईपीएस होचंती माने कर कमिश्नर चोरी मालगोदाम पुलिस स्टेशन अच्छी तार जन आईएसी अच्छा रेस्पोंसिबिलिटी हूँ मालगोदाम एरिया भितर व्हाट एवर द क्रिमिनल एक्टिविटीज देयर इट इज अ मोरल रेस्पोंसिबिलिटी टू कैच हिम तांकर एरिया रे बक्सी बाजार अलग ना जाई परिबेन तांको सब एरिया मप्पा हिच से धरि पारि आंको हैंड ओवर करिवे हैला से माने कर एठका चोर एठ हन जाजपुर धरा पल्ला और तापर से जाजपुर पुलिस मालगोदाम पुलिस को हैंड ओवर करिवे बुझ पाल त तापर ही वाज इन द हैबिट ऑफ टॉकिंग टू हिमसेल्फ समटाइम्स व्हेन नोबडी was by and he liked to refer to himself as a boy though he was fatty actually that policeman he was feeling guilty to himself being a policeman we have got certain duties to be obliged in front of government se police kahiba katha jehetu sarkar ng tharu mu darama pauchi सरकार ड्यूटी करवाटा हूँ मोरल रेस्पोंसिबिलिटी किंतु बीइंग ए पुलिस ऑफिसर ए एरिया रे गोटे काउंटरफिट नोट जने तैयारी करुची काउंटरफिट नोट है डुप्लिकेट टंका तैयारी करिबा जदी जने काउंटरफिट नोट तैयारी करुची बीइंग ए पुलिसमैन आई एम नॉट एबल टू अरेस्ट हिम सो माय जॉब इज इन डेप्ट हाँ चाकरी के लाभ किंतु आम आउटे आनालाइज कले मुझे दरमा गुडा पाउची ऋणी होकर रही कहीं जो दरमा पाउची आई कुड नॉट परफॉर्म माय ड्यूटी से गोटे चोर को मुझे धरी पारुनि से जो काउंटरफिट नोट द पर्सन हु इज मेकिंग इफ आई एम नॉट इन ए पोजीशन टू अरेस्ट हिम माने प्रत्येक पुलिस कर सब ड्यूटी अच्छे मन कर मालगोदाम पुलिस स्टेशन एरिया गोटे चोर को धरी पारुनि हाँ आज्ञा कह तो काली हाउ हुरुंतु काली हला गुरुवार ना हाउ ताहले काली 10टा बळु रखि देबा हाउ हाउ 10टा बळु को डाकि देबे हाउ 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 हाँ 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 पिला माने इंग्लिश गुडा को बुझ ये इंग्लिश न बुझे लाइफ रे बुझी पारिबनी एठ गोटे भल इंग्लिश बुझला प्राय लोक इंग्लिश जान न थन ए जो डीप पीपल्ड आसला डीप पीपल्ड देखो आको बुझ समस्त हाँ एडी कहीं के लागला मन कर जने लोक अछि जने लोक पीपल माने कर देयर आर मेनी पर्संस मेनी पर्संस 8 जन 10 जन 15 जन 100 जन ताकू आमे पीपल्स कहिवानी पीपल्स कहिवानी पीपल हाँ गोटे लोक पीपल्स हेले भी बेसी लोक को तार माने कर एठी हमर बॉय रहला बॉय माने दारी दसला अलगु प्लुरल हे गला किंतु पीपल माने से जणे पीपल सेले बहुत किंतु पीपल्स लेखा हुए ना पीपल लेखा हबो
ଏଠି ଆସିଲା ଡି ପିପିଲ ଡି ପିପିଲ କୋଉଠି ବସିବ ଦେଖ ମନେକର ରାସ୍ତାରେ ବହୁତ ଲୋକ ଥିଲେ ଚାଳିଶ ପଚାଶ ଜଣ ଲୋକ ଥିଲେ ବଟ୍ କିଛି ସମୟ ପରେ ବର୍ଷା ହେଲା ସେମାନେ କୁଆଡେ ପଳେଇଗଲେ କି ମନେକର ରାତିରେ ଥଣ୍ଡା ହେଲା ପ୍ରବଳ ସେ ସବୁ ଘରକୁ ପଳେଇଗଲେ ତାକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ କହିବା ହେଲା ଲାଇକ୍ The city is depeopled now. The road is depeopled now. Eta hauchi aristocratic English re jibo. The road is depeopled now. Hala out again language use kariba. The road is uncrowded now. Uncrowded depeopled. Auri bhala English le the road is deserted. The road is mane eta bujhila ta. Parta pare jiba. There was another thing in his mind. He looked at his watch. A quarter past 10. Se police pan pale tanko time taku dekhile. Hala seta hichi quarter past 10. Quarter past 10 mane 10ta 15. Hala ki se dekhile. It was but there was enough time. After a minute, he descried about 500 meters ahead the outline of a man near the doorway of a darkened hardware store. Dekha, bujha. Actually, his duty is only So that means that particular policeman is doubting that notorious counterfeited man, perhaps that person may be. So bhabile mor dekho eitu bujha jinisa ta mor au 15 minute duty achi 500 meter mate jiba ko achi but instead of that one se gote bahu durar gote lokota dekha hauchi se dukan pakhare काले से लोकटा से काउंटर फोन नोट करूथिबो ता माने ही इज सो ऑनेस्ट से एते 100% अछि से आडे भाबुचंदी अरे समय हे गेलाने 500 मीटर अछि 15 मिनट नै हमरो रूल कहउछि पुलिस रो रूल बा लॉ कहउछि से 15 मिनट भितरे धरिबा उचित आ न धरबेले किछि दोष नै किंतु मन्ने करो ମନେକର ହେଲା ତାଙ୍କର ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନର ଡ୍ୟୁଟି ହେଲା ସେ ଚୋରଟାକୁ ଏଉଠୁ ଧରିଲେ ତାକୁ